हेलो गाइस, कैसे हो आप? तो आपका स्वागत है हमारे न्यू यूट्यूब चैनल में। तो गाइस, मुझे आज मेरे सब्सक्राइबर ने बोला है कि आप 10 थार और एक ट्रेन के बीच में फ़ाइट कराइए। तो मैंने बोला ओके भाई, जब सब्सक्राइबर ने बोला है तो करना तो बनता है। तो फिर मैंने 10 थार खड़ी कर दी है और अब ट्रेन को स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए हम ट्रेन को स्टार्ट कर देते हैं। ये ट्रेन हो चुकी है स्टार्ट। अब देखते हैं क्या सीन होने वाला है गाइस। अक्सर ट्रेन ने भी स्पीड पकड़ ली है। ये देखिए, ओ भाई साहब, ये क्या हो रहा है? ओ भाई साहब, वाह क्या सीन है यार। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।